तो दोस्तों आपका स्वागत है अनुज टेक्निकल आइडिया में। तो हमने मेकर बाज़ार से कुछ प्रोडक्ट मंगाया है, तो चलिए इस बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं। तो हमारा जो प्रोडक्ट है मेकर बाज़ार से आया है। तो मैंने कुछ मोटर वगैरह मंगाई है। तो ये है हमारा DC 775 DC मोटर, बेरिंग टाइप है। इसका प्राइस है 198 रुपीज़। ये बेरिंग वाला है, काफ़ी हाई स्पीड मोटर है। फिर दूसरा ये DC 555 मोटर, ये भी बेरिंग वाला है। ये मुझे 129 रुपीज़ का पड़ा है। तो ये है RS 385 DC मोटर, ये मुझे 79 रुपीज़ का पड़ा है। ये है 5 वोल्ट DC सॉकेट पिन, जो कि मुझे 7 रुपये का एक पीस पड़ा है। मैंने ये 3 पीस ऑर्डर किए हैं। ये माइक्रो USB में है। 3 पीस मुझे 21 रुपये के पड़े हैं। और ये मैंने मंगाया है DC फीमेल जैक, जो कि मुझे एक 9 रुपये का पड़ा है, 2 पीस 18 रुपये के। फिर ये है TP4056 मॉड्यूल, जो कि लिथियम आयन बैटरी चार्ज करने के लिए यूज़ होता है। ये माइक्रो USB में है और ये बैटरी प्रोटेक्शन के साथ आता है। ये मैंने 2 पीस मंगाए हैं और ये मुझे 19 रुपीज़ का पड़ा है। तो ये है 5 वोल्ट DC कोब लाइट, ये 75/5 mm का है। तो चलिए मैं इसको भी चेक करा कर दिखा देता हूँ। काफ़ी ब्राइट है, आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया ब्राइटनेस है इसकी। ये मैंने 3 पीस ऑर्डर किए हैं। और मैंने ये 3.7 वोल्ट COB लाइट मंगाई है, जो कि सर्कुलर शेप में है। आप देख सकते हैं, इसको भी चेक करा देता हूँ। आप देख सकते हैं इसकी ब्राइटनेस काफ़ी तगड़ी है। जल्द ही मैं इससे एक लाइट बनाकर दिखाऊंगा, जिसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए इसे रखते हैं साइड में। और ये सबसे यूनिक प्रोडक्ट है। ये है DC 5 वोल्ट DC 12 वोल्ट 5 एम्पेयर अडाप्टर। ये मुझे 249 रुपीज़ का पड़ा है। तो कुछ इतना सारा सामान था इस वीडियो में। जल्दी मैं इनसे अच्छे अच्छे प्रोजेक्ट बनाकर दिखाऊंगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।